हेलो फ्रेंड्स, तो मेरा नाम है रिबोन और आप थे अपने अपने चैनल आरपी एनिमिया में। तो आज हम साउंड के बारे में बात करने जा रहे हैं। साउंड के रिलेटिव कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सो बिना देरी के मैं इस वीडियो को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। और हाँ, और एक बात मैं आपसे कहना भूल ही गया। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आपके भाई का चैनल भूलना मत। सो लेट्स स्टार्ट। सो लेट्स स्टार्ट कर दे। सो लेट्स स्टार्ट। तो बढ़ते हैं फर्स्ट फैक्ट की बारी। फैक्ट नंबर 1 की बारी। क्या आपको पता है कि साउंड की एनर्जी कितनी है? साउंड की एनर्जी 4.3 फास्टर टाइम फास्टर है पानी और हवा से, इन दोनों से फास्टर है। अब बढ़ते हैं फैक्ट नंबर 2 की बारी। फैक्ट नंबर 2 है, क्या आपको पता है कि अर्थ की सबसे लाउडेस्ट नेचुरल साउंड है वोल्केनो इरिप्शन, जो काफ़ी डेंजरस साउंड है। फैक्ट नंबर 3 आपको पता है कि इस अर्थ में सबसे कम रेंज की एनर्जी है साउंड एनर्जी, जो कि काफ़ी कम एनर्जी प्रोड्यूस करता है। इस फैक्ट के लिए एक लाइक तो बनता है। अब बढ़ते हैं फैक्ट नंबर 4 की। फैक्ट नंबर 4 क्या आपको पता है कि आप जब एक हॉरर मूवी देखते हो सिनेमा में, तो आपकी आसपास की हर एक साउंड आप आसानी से सुन सकते हो, क्योंकि उस समय आपको डर बहुत लगता है इसी कारण। अब बढ़ते हैं लास्ट फैक्ट, जो कि है फैक्ट नंबर 5। फैक्ट नंबर 5 क्या आपको पता है कि ज़्यादातर काऊ अपने को कोई भी म्यूजिक अगर सुन लेता है तो वो ज़्यादा दूध प्रोड्यूस करता है, क्योंकि तब उस समय उसकी एनर्जी ज़्यादा आता है। तो इस अमेजिंग वीडियो और अमेजिंग फैक्ट्स के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं ऐसे और टेक्नोलॉजी के वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा।